अरे सुन रे, मैं रिफाइंड ऑयल हूँ रे। आज खोलूंगा किचन का काला राज रे। 5 सबसे खतरनाक तेल जो चुपचाप शरीर को बर्बाद करते रे। मैं वनस्पति घी हूँ रे, नंबर 1 खलनायक। घी के नाम पे ट्रांस फैट भर के स्ट्रीट फूड में बैठा तुझे दिल का मरीज बना दूंगा रे। मैं पाम ऑयल हूँ रे, 2 नंबर पे। चिप्स बिस्किट नमकीन में छुपा बैठा हूँ, धीरे धीरे हार्ट और लिवर पे दबाव बढ़ाता रे। मैं ब्लेंडेड रिफाइंड ऑयल हूँ रे, 3 नंबर पे। कई तेल मिला के बनता हूँ, अंदर चुपचाप फैट जमा के दिल की परेशानी बढ़ाता रे। मैं सोयाबीन ऑयल हूँ रे, 4 नंबर पे। सस्ता दिखूं पर चालू खिलाड़ी हूँ, मोटापा बढ़ाऊं, इंसुलिन बिगाड़ूं, लिवर को थका दूं रे। मैं सनफ्लावर ऑयल हूँ रे, 5 नंबर पे। तेज आग में टिक नहीं पाता, गर्मी में टूट जाऊं, शरीर में सूजन और बीमारी बढ़ाऊं रे। हम हैं सरसों तेल, नारियल तेल, देसी घी रे। अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप हमेशा स्वस्थ और निरोगी रह सकें और हमारे स्वास्थ्य संबंधी वीडियो देख सकें।